राइट से शुरू हुआ था क्या? इसमें स्वेलिंग है, टेंडरनेस है, ये नस ब्लॉक होगी, इस तरीके से दर्द आएगा पूरा, यहाँ से लेकर पूरा नीचे तक। हाँ, यहीं से नेक्स्ट कनेक्टेड है वो। ढीला छोड़ोगे, गिरोगी नहीं आप, ठीक है? गिरोगी नहीं। ऐसे पकड़ लो, हाँ सही से पकड़ो हाथ, गिरोगी नहीं, ठीक है? पीछे देखो, और पीछे देखो, पीछे जितना देख सकती हो देखो, और पीछे देखो, हाथ पकड़ के रखो, सांस करो बाहर, आ जाओ इधर।